3 एयरप्लेन फैक्ट्स जो आपको पता होने चाहिए। पायलट कभी भी अपनी दाढ़ी नहीं रखते हैं क्योंकि इमरजेंसी सिचुएशन होने पर उन्हें ऑक्सीजन मास्क पहनना पड़ता है और अगर स्किन पर बियर्ड की एक्स्ट्रा लेयर होगी तो मास्क ठीक तरीके से वो नहीं पहन पाएंगे। प्लेन को हाईजैक होने से बचाने के लिए अमेरिका, चाइना, रसिया जैसे बड़े बड़े देश के एयरप्लेन में नॉर्मल पैसेंजर के रूप में 3-4 कमांडो बैठे रहते हैं जो कि स्थिति बिगड़ने पर सिचुएशन हैंडल कर सकें। आपने बहुत बार एयरप्लेन के पीछे से कुछ इस तरह का धुआं निकलता देखा होगा। तो पायलट ऐसा इसलिए करते हैं जिससे प्लेन का सारा फ्यूल जलकर हवा में ही खत्म हो जाए, क्योंकि लैंड करते टाइम एयरप्लेन जितना ज्यादा हल्का होगा वो ग्राउंड से उतना ही कम इम्पैक्ट करेगा। अगर वो फ्यूल ना खत्म करें तो एयरप्लेन ग्राउंड से हिट होकर कुछ इस तरह टूट जाएगा, क्योंकि 5000 गैलन फ्यूल का वजन 3 हाथी जितना होता है।